हेलो दोस्तों, टेक्तीदीप पर आप सबका स्वागत है। एंड इस वीडियो पर मैं बात करने वाला हूँ नॉइस कलर फिट अल्ट्रा 2 वॉच के बारे में, जो कि आज ही इंडिया में लॉन्च हुआ है। सो इस स्मार्ट वॉच के बारे में और ज़्यादा जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना एंड इस वीडियो को एक लाइक कर देना। और दोस्तों, ये नॉइस कलर फिट अल्ट्रा 2 वॉच का मैं अगर डिज़ाइन की बात करूँ तो ये काफ़ी प्रीमियम लुकिंग डिज़ाइन एंड मेटालिक फिनिश बॉडी के साथ आता है। एंड इसका जो ट्रैप्स क्वालिटी है ये भी काफ़ी बढ़िया दिया गया है। इसी के साथ 1.78 इंच का लार्ज एमोलेड ऑलवेज ऑन एचडी डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि 500 निट्स ब्राइटनेस के साथ आता है। सो इसे आप इजीली सनलाइट पे यूज़ कर सकते हो। एंड ब्लूटूथ वर्जन भी यहाँ पर लेटेस्ट देखने को मिलता है, ब्लूटूथ वर्जन 5.3। इसी के साथ ये एडवांस ब्लूटूथ कॉलिंग टेक्नोलॉजी एंड सिंगल चिप सिस्टम के साथ आता है। सो इसका कॉलिंग क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है एंड बिल्ट इन हाई क्वालिटी माइक्रोफोन एंड स्पीकर दिया गया है। और इसे आप अगर नॉर्मल यूज़ करते हो तो ये 7 डेज तक बैटरी लाइफ दे देता है एंड कॉलिंग के साथ 1 डे। और 100+ स्टाइलिश वॉच फेसेस देखने को मिलता है। एंड ये ऑटो पोर्ट्स डिटेक्शन सिस्टम के साथ 100+ पोर्ट्स मोड्स को सपोर्ट करता है। और नॉइज हेल्थ स्वीट, SpO2, ब्लड एंड ऑक्सीजन मॉनिटरिंग, हार्ट रेट ट्रैकर, एक्टिविटी ट्रैकर ये सब भी दिया गया है। एंड स्मार्ट नोटिफिकेशन एंड म्यूजिक कंट्रोल का सपोर्ट भी है। सो दोस्तों, इसका जो सेल स्टार्ट होने वाला है 17 अगस्त 12 PM से। और इसका मैं अगर प्राइस की बात करूँ तो इसका जो लॉन्चिंग स्पेशल प्राइस है ये है 3999 रुपीज़। एंड लॉन्चिंग ऑफर के बाद इसका जो प्राइस है वो बढ़ जाएगा। सो दोस्तों, ये वीडियो बस इतना ही। एंड ऐसा ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना एंड इस वीडियो को एक लाइक कर देना।